दोस्तों ये लड़का आज तो बहुत ही बड़ी मुसीबत में है क्योंकि इसकी गर्लफ्रेंड का आज बर्थडे होता है और आज इसकी गर्लफ्रेंड इसके पास आती है और इससे कहने लगती है, कहती है आज मेरा बर्थडे है, आज तुम मुझे क्या दोगे। लड़का बेचारा परेशान हो जाता है क्योंकि 2 दिन पहले ही उसकी जॉब छूट जाती है और लड़के के पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वो कुछ खरीद के अपनी गर्लफ्रेंड को दे सके। और लड़की भी उससे कह देती है अगर तुमने आज मुझे कोई गिफ्ट नहीं दिया तो मैं तुमसे आज के बाद बात नहीं करूंगी। लड़का टेंशन में पड़ जाता है और सोचने लगता है। कुछ देर सोचने के बाद लड़के के दिमाग में एक आइडिया आता है, कहता है मैं तो बहुत ही बड़ा कलाकार हूँ, चलो घर के सामानों से ही कुछ बनाया जाए। लड़का एक सिक्के को ले लेता है, सिक्के के ऊपर के भाग को निकाल लेता है, ऊपर के भाग को निकालने के बाद उसे गोलाकार दे देता है और उसे चिपकाने लगता है। लड़का एक कटोरी को ले लेता है, उसमें कागज के टुकड़ों को डालकर उसमें केमिकल को डाल देता है। अच्छी तरीके से डालने के बाद उसे सूखने के लिए छोड़ देता है। सूखने के बाद उसमें हीरा बन के तैयार हो जाता है। हीरे को निकाल लेता है और हीरे में फिनिशिंग देने लगता है। हीरे को अच्छी तरीके से चमकाने के बाद उसे ऊपर लगा देता है। जब तक अच्छी तरीके से लग रहा है तब तक इंडिया वाले इस वीडियो को लाइक करेंगे और पाकिस्तान वाले कमेंट करेंगे। आज देखेंगे इंडिया के चाहने वाले ज्यादा हैं या पाकिस्तान के। तो जल्दी जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट कर दें। लड़के ने तो अपनी गर्लफ्रेंड के लिए कमाल की अंगूठी बनाई।